ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل من أبى قال من أطاعني فقد دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى اللہ مالک الملک احکم الحاکمین نے اس آیہ کریمہ میں جو آٹھویں پارے کی آیت ہے سورہ اعراف کے شروع میں ارشاد فرمایا ہے اپنے بندوں کو کہ پیچھے لگو پیروی کرو اس چیز کی جو تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے اتاری گئی ہے اور اللہ تعالیٰ کی بات کے علاوہ دوسروں کی باتوں کے پیچھے نہ لگو. تھوڑی ہے جو تم نصیحت حاصل کرتے ہو, حالانکہ بات سیدھی سی ہے, وہ خالق ہے, مالک ہے, ارادے کے ہے, کھلاتا پلاتا ہے, خوراک غذا دیتا ہے تمہیں, تمہارے پاپے دادے پردادے کو اس نے پیدا کیا, زمین آسمان کائنات سب اس کے, ذرے ذرے پتے پتے پر کنٹرول اس کا ہے, تم اس کی ملک پیداوار ہو اور وہ جو چاہے تصرف کرے. اس کا حکم ہے کہ اس کے پیچھے لگو جو میری طرف سے بات ہے, سیدھی سی بات ہے, دو اور دو چار, لیکن تم یہ مانتے نہیں ہو, اپنا دماغ چلاتے ہو. کیا دماغ چلاتے ہو؟ ہر دور میں شیطان کے بہکاوے میں آ کر لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی کھری سچی بات, ٹھوس بات کے مقابلہ میں سرداروں, وڈیروں, باپ دادا, علاقہ, سوسائٹی کے تقاضے, نظام دستور, اس کا نعرہ لگایا. سارا قرآن پڑھو, ساری تاریخ انسانی کا خلاصہ ہی ہے. اللہ نے نبی بھیجے, رسول بھیجے, انہوں نے اللہ کی بات بتائی, لوگوں نے باپ دادا, برادری, علاقہ, سردار, وڈیرے, نظام دستور, سوسائٹی کے تقاضے, اس کا آگے سے جو ہے وہ معاملہ کھڑا کر دیا. پڑھو سارا قرآن, یہی مسئلہ سارا. نوح علیہ السلام کی قوم, نوح علیہ السلام نے اللہ کی دعوت دی, کیا انہوں نے کہا آگے سے, وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. اس کی بات نہیں سننے نوح علیہ السلام کی. اور جو ہمارے بڑوں کا طریقہ ہے کہ پانچ کو آگے کیا ہوا تھا, ود, سوا, یہوز, یہوک, نصر, ان کے بت, تصویریں, ڈھانچے, مورتیاں, قبریں, درگاہیں, مزار, مشکل کشائی, عادت روائی کے اڈے, کیونکہ نظریہ یہ تھا کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں, نیکیاں کرتے ہیں, نیک اعمال کرتے ہیں, اللہ خوش ہو جاتا ہے اور مرنے کے بعد ان کو اختیار دے دیتا. مرنے کے بعد یہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں, نبی, رسول, ولی, بزرگ, ان کو اللہ اختیار دے دیتا, یہ تصرف کرتے ہیں, ان کی روحیں تصرف کرتی ہیں. مرنے کے بعد اس بزرگ کی روح رزق دے رہی ہے, اس بزرگ کی درگاہ سے اولاد مل رہی ہے اور وہاں سے صحت مل رہی ہے. نبی رسول کہتے تھے کہ نہیں, جب خالق وہ, مالک وہ, رادق وہ, ساری دنیا کو کھلاتا ہے, خود محتاج نہیں, ساری دنیا کو قائم کیے ہوئے اور اپنے قائم رہنے میں کسی کا محتاج نہیں, سارے دنیا کو پیدا کرتا ہے لیکن اس کو کسی نے پیدا نہیں کیا, ساری دنیا کو مارتا ہے لیکن اس کو موت نہیں آتی, سب کچھ اسی کا ہے,
नबी रसूल ये कहते थे, वो कहते थे कि नहीं हमें नहीं पता, अल्लाह ने इनको इख्तियार दिए हुए, अगर नहीं तो इनको पैदा क्यों किया। हर दौर का यही मसला। नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बात की और उन्होंने आगे से बाप दादा और बड़ों की बात की। अब मैं आपको बता दूं कि वो बड़े कौन थे, वो नेक लोग थे। नूह अलैहिस्सलाम की कौम से पहले दुनिया में शिर्क नहीं था। दो चीजें हैं ना, एक तौहीद है कि अल्लाह को एक मानो जात में, सिफतों में, इबादत की किस्मों में, और इसकी जिद क्या है, शिर्क। जैसे सुन्नत है कि रसूल असम की इताअत करो, नमाज नियाज रोदे आज दरूद वदीफे में, और बिदत क्या है, रस्म रवाज बाप दादा इलाका बदरों के इमाम मुर्शिद उसकी बात को आगे करो। मैं मोटी सी बात है ना, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल, पहला ऐसा तौहीद है और दूसरा जो है रसूल असम की इताअत है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि दुनिया में पहले तौहीद थी, शिर्क नहीं था। सबसे पहले शिर्क नूह अलैहिस्सलाम की कौम में आया। अब कैसे आया, शैतान बड़ा तेज है, बड़ा चलाक है, बड़ा होशियार है, बड़ा तजर्बाकार है, ऐसा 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 शिर्क लाया। रसूल फरमाया शिर्क ऐसे आता है, अख्फा मिन दबीब नब, चींटी की चाल से भी ऐसा ऐसा आता है, पता ही नहीं चलता और मुशरिक बना देता। कहने लगा कि तुम्हारे बड़े जो थे ना वो बड़ी इबादत करते थे, अल्लाह को बहुत याद करते थे, तुम तो कुछ भी नहीं करते। तो बात तो ठीक है, उन्होंने कहा हाँ हमारे बड़े बहुत इबादत करते थे, अल्लाह को बहुत याद करते थे, हम तो कुछ भी। अच्छा ऐसे करो, उनके बुत तस्वीरें मूर्तियां यादगारें बनाओ, अपने चौराहों पे, गलियों पे, घरों में, मार्केटों में, बाजारों में लगाओ, आते जाते जब उन पे नजर पड़ेगी तुम्हें वो याद आएंगे, उनकी बातें, उनके नेक आमाल, और तुम्हारे अंदर शौक बढ़ जाएगा और फिर तुम नेकी में ज्यादा वो आगे बढ़ोगे। बात तो ठीक। वो आरे को शराब जना पर नहीं लगाता, उसके 3600 दाव है, नेकी के चक्कर में मारता है। अगली नस्ल आ गई, उनको कहने लगा इबादत रब की करो। ये जो मैं बात बता रही हूं बुखारी शरीफ के अंदर मौजूद है, इबादत रब की करो, लेकिन करो इनके बुतों, तस्वीरों, मूर्तियों, कब्रों, दरगाहों, मजारों के पास, ताकि तुम्हारी इबादत को चार चांद लग जाए। क्या फीकी रूखी बातें करते हो, इनके दवारों में करो, इनके आस्थानों में करो। रमजान में लोग अली अजमेरी की कब्र, जिसको लोग दाता कहते हैं, हम तो नहीं किसी को दाता मानते, अल्लाह के फजल से, अल्लाह के बंदे, अल्लाह उसके साथ अच्छा सलूक करे जो वो चाहे, लेकिन अल्लाह के बगैर ना को दाता है, ना को गांजे बखश है, ना को राजे बखश है, ना को सोई बखश है, ना को तिनका बखश है। और किसी के गुस्ताख कहने से ना को गुस्ताख बनता है, ना बेअदब कहने को अदब बनता है। ये सारे पैमाने अल्लाह ने अपने पास रखे हुए हैं, ये फैसले अल्लाह कहता है मेरे बंदो तुम दीन पर चलते रहो, ये जो उल्टी सीधी बातें तानो तशरी हो तुम्हें पूछे, ये जो जहाँ फैसले ना निमट रहे, मैं निपटाऊंगा। अल्लाह कहता है फल्ला याको बेरे को, अल्लाह फैसले करेगा क़यामत को इंशाल्लाह। अब वहां कुरान दादी होती है इतकाब बैठने के लिए, क्या वजह है, और बैठते अल्लाह के लिए, कहते यहां। हाँ ये दूसरी बात आई कि इबादत रब की करो, लेकिन करो इन कब्रों पे, मजारों के पास बैठ के, आस्थानों में, दरगाहों में, बुजुर्गों के दीवारों में, ताकि तुम्हारी इबादत को चार चांद लगे। और तीसरी नस्ल के पास आया, कह लगा तुम्हारे बड़े इन्हीं को पूछते थे। और बुखारी शरीफ दूसरी जिल्द किताब तफसीर, तफसीर सूरह नूह में अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला में बयान करते हैं कि जब कुरान आया ना और रसूलुल्लाह सल्लम नबी बने, तो अरब के अंदर उन्हीं की पूजा होती थी जो नूह अलैहिस्सलाम के कौम के बड़े थे, और ये नेक लोग थे, बुजुर्ग थे। जैसे नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने वो जो बुत तस्वीरें, उनकी कब्रें, दरगाहें बनाए हुए थे, वही मुंतकिल होते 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 अरब में मुख्तफरों ने बताया, फलां कबीले में फलां था, फलां कबीले में फलां, ये जो पाँच मशहूर थे उन्होंने बताया। ये मैं बात इसलिए कह रहा हूँ, ये आजकल कहते हैं बादशाह जो बुतों के बारे में इतनाजर हुई है ना, वो ये बुजुर्गों की कब्रों पे फेस करते हैं, बाबा खुदा का खौफ करो, ये तो बुजुर्गों की कब्रें हैं, वो बुत तो, और बाबा बुत क्या थे, ऐसे आसमान से गिर पड़े थे, वो नेक लोग थे, उनकी तज़ीम में बुत तस्वीरें, मूर्तियाँ, ढांचे, कब्रें, दरगाहें, मज़ार, आस्थान उन बुजुर्गों के, उस वक्त भी वही बात।
इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुकाबला में उन्होंने अल्लाह की बात पेश की तो उन्होंने बाप दादा की बात पेश की। अल्लाह फरमाते हैं सूरह शुरा है, वत्लु अलैहिम नबा इब्राहिम इस قال لابيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد اصناما فنضلوا لها عاكفين قال هل يسمعونكم يستدعون او ينفعونكم او يضرون قالوا بل وجدنا آبانا كذلك يفعلون। अल्लाह ताला ने फरमाया क्या प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों को इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनाओ, बताओ इनको कि जब उन्होंने अपनी कौम को कहा और अपने भाई क्या है ये जो तुम यहां ये बना, तो उन्होंने कहा कि ये मूर्तियां हैं, बुत हैं, तस्वीरें हैं, दरगाहें हैं, ढांचे हैं बुजुर्गों के, नेक लोगों के हमने बनाए हुए, हम यहां बैठते हैं, तीन रातें पांच रातें गुजारते हैं, नदर न्याज चढ़ावे देते हैं, खाने पका के तकसीम करते हैं, जानवर ज़बह करते हैं और इनसे फरियाद करते हैं, मुश्किल कुशाई आदत रवाई करते हैं, अल्लाह ने इनको इख्तियार दिए हुए, हमारी सुनता नहीं, इनकी मोड़ता नहीं, बात सारी वही है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम्हारी बात सुनते हैं, जब तुम इनको पुकारते हो तो तुम्हारी बात सुनते हैं, नफा नुकसान पे कुदरत रखते हैं मुसलमान हो, छे छे डिग्रियां दीन में बुद्धू को सीखे पढ़े तो समझे। कुरान कहता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम इतनी बड़ी मुशरिक कौम, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि जो बुजुर्ग है क्योंकि तुमने दवारे आस्थाने दरगाहें बुत तस्वीरें बना रखी हैं सुबह शाम यहां चिमटे हुए हो, क्या ये सुनते हैं या नफा नुकसान पे कुदरत रखते हैं, नफा देते हैं नुकसान से बचाते हैं। कुरान कहता है मुसलमान हो कि उनकी कौम ने आगे से ये नहीं कहा कि ये सुनते हैं, इब्राहिम साहब की कौम ने ये नहीं कहा कि ये नफा नुकसान के मालिक हैं, क्या कहा, बल वजदना आबाना कदालिक यफअलून, बल्कि पाया हमने अपने बाप दादा को वैसे करते थे हम भी करते, हमारा रवाज है बाप दादा करते थे हम भी करते, ये जवाब है। उन्होंने ये नहीं कहा कि ये सुनते हैं, उन्होंने ये नहीं कहा कि ये नफा नुकसान पे कुदरत रखते हैं। ये जो बल लफज है ना, बल अरबी का, हमारी जबान में ना उर्दू में ये से कई जबानों के, उर्दू खुद मुश्किल जबान नहीं है, कई जबानों की मिली हुई है, जैसे इसमें संस्कृत हिंदी के फ्रांसीसी अंग्रेजी के अल्फाज भी इसमें आ जाते हैं, ऐसे फारसी के बहुत हैं, अरबी के भी बहुत हैं। आपका क्या हाल है, ये हाल अरबी है, मैं खैरियत से हूँ, खैर अरबी है। अब बल्कि ये जो अल्फाज लफज इस्तेमाल होता है हमारी उर्दू में, ये अरबी का लफज है, बल्कि हम यहां बैठे हैं, एक आदमी आया अंदर, हमने कहा बाहर अब्दुलरहमान साहब आए, वो हमें कहता है नहीं अब्दुलरहमान साहब नहीं आए, बल्कि मोहम्मद दीन आए। ये बल्कि का मतलब क्या है कि वो बात नहीं जो तुम कह रहे हो, अरबी वाले समझते हैं उलमा किराम कि बल इज़राब अनिल कलाम लव्वल, के वो बात नहीं है जो आप कह रहे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा हाल यस्मऊनकुम इस्तदऊन और यनफऊनकुम और यदरून, क्या तुम्हारी बात सुनते हैं जब तुम पुकारो, नफा नुकसान पे कुदा तकते हैं। उन्होंने ये नहीं कहा कि सुनते हैं, बल्कि क्या कहा, बल वजदना, बल्कि पाया हमने अपने बाप दादा को, कदा लगे फंक्शन करते थे, क्या मतलब कि सुनते नहीं है, बल्कि का यही मतलब है, सुनते नहीं है, नफा नुकसान पे कुदरत नहीं रखते, बस बाप दादा से कर हमारा रवाज है। और ये कलमा शरीफ पढ़ने वाले मुसलमानों के घर पैदा होने वाले, अजाने कहने वाले, नमाजें पढ़ने वाले, जुमे पढ़ने वाले, रमजान के रोजे 15-15 घंटे के रखने वाले, तरावी पढ़ने वाले, उम्र हज करने वाले, इसको देखो बकरा लेके जा रहा है कब्र पर, इधर भागा जा रहा है, वो उधर चिमटा हुआ है, वो उधर जनाब शम, अस्सलाम वालेकुम, यार ये सुनते कहते सुनते 14 तबक रोशन है, तुम्हें पता ही नहीं कितने लगा फिरना, सात जमीन आसमाना सारिया इन्होंने रब ने दे दी, जो चाह साफ सफेद दे मालिक ने, अगू मुनादरे कर देने कौन, एक कलमा शरीफ पढ़ने वाले ये मुनादरे कर देने अगू। मैं तो कभी कभी हैरान होता हूं, कुरान में सारे मसले अल्लाह ने मुख्तसर बयान किए,
एक मसला तफसील से बयान किया, सारे मसले मुख्तसर हैं। तफसील कहाँ है? हदीस में, रसूल अकरम की सुन्नत में। अल्लाह ने कुरान मजीद में कहा नमाज पढ़ो, ये मुख्तसर है। अच्छा, नमाज पढ़ो, कितनी पढ़ें, कब पढ़ें, कितनी रखते हों, कितने रकू, कितने सजदे, किरात कब ऊँचे, कहता मेरा नबी बताएगा। कुरान में एक नहीं बीसियों आते हैं कि जो कुछ कुरान में ये नबी समझाएगा उसकी इताअत करो। अल्लाह ने कहा ज़कात दो, कैसे दें, कितनी ज़कात, कब, मेरा नबी बताएगा। अल्लाह ने कहा हज करो, कैसे हज करें, ये मेरा नबी बताएगा। वाद मसला है तौहीद और अकीदे का, जो अल्लाह ने कुरान में तफसील से बयान किया है। बाकी सारे मसले मुख्तसर हैं तफसील हदीस में, लेकिन एक तौहीद का मसला है कुरान के हर पारे में, हर सूरत में, हर सफ़े पे, हर रकू पर है। अकली दलाइल, नकली दलाइल, जमीन के दलाइल, आसमान के दलाइल, रात के दलाइल, दिन के दलाइल, बारिश बरसने के दलाइल, चांद सूर्य निकलने के दलाइल, और ज़ाहरी दलाइल, बातनी दलाइल, इंसान की पैदाइश के दलाइल, और खेती बाड़ी के दलाइल, दलाइल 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 दलाइल, और फेर के मुख्तलिफ अंदाज से अल्लाह कहता है वला कसरफना लिन्नास फी हाज़ल कुरान मिन कुल्ले मसल, हमने बड़े फेर के दलाइल बयान किए हैं, इनको किसी तरह समझ आ जाए इनको। वाद मसला जो तफसील में बयान हुआ तौहीद का, और माशाल्लाह उम्मत मुस्लिमा के उलमा, शेखुल इस्लाम, आलम इस्लाम, और पता नहीं क्या, वो पता क्या कहते हैं, मैं साबित करूंगा। क्या साबित करोगे कि तुम, कि अल्लाह के अलावा और भी मुश्किल कुशा है? मौलवी, हाँ मना दे कदर, हम साबित करेंगे। और कहाँ साबित करेंगे? नाम क्या है प्रोग्राम का? तौहीद सेमिनार। और कहाँ होगा? शिरक का अड्डा लिए जेड़ी कबर, वहाँ मुराकबा हाल है, वहाँ तौहीद सेमिनार होगा, और वहाँ जो है हम साबित करेंगे कि अल्लाह के अलावा और भी मुश्किल कुशा है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि, कुरान भरा पड़ा है, अल्लाह के अलावा और कोई नहीं, और ये साबित करेंगे वहां। कहां? शिरक के अड्डे पे बैठ के वहां तौहीद पढ़ाएंगे लोगों को और बताएंगे कि और भी मुश्किल कुछ है। हाँ, कहता ये बात है, मुनादरे हैं, और ये क्या उसको कहते हैं, सेमिनार होते हैं। कैसी कौम है और कैसा अकीदा है और क्या इलम है और क्या सोच है, क्या फिक्र है, अकल नीचे रख के बैठ के बात करते हैं। हम साबित करेंगे कि अल्लाह के अलावा और भी मुश्किल कुछ है। अखियों अन्नी ते ना नूर भरी, दिसदा है नहीं ते ना चानन दीन। मेरे भाइयों, यही मसला है, यही असल समझने वाला। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही दावत दी। तो मैं ये बता रहा था कि हर दौर में अल्लाह की खरी सच्ची बात के मुकाबला में लोगों ने बाप दादा का नारा लगाया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा हमारा रवाज है, बाप दादा, अल्लाह को रवाज वाला शिरक पसंद नहीं है, तू इकाद इतकाद अकीदे वाला शिरक करता है, कैसे अल्लाह पसंद करेगा भाई? रवाज था। दौर आ गया यहूदों ने सारा का। कुरान में सूरह तौबा, इत्तखदु अहबारहुम वरहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह, यहूदियों और ईसाइयों ने अल्लाह के अलावा रब बना लिए, रब बना लिए। हातिम ताई दुनिया में मशहूर आदमी है, सखी, उसका बेटा था अदी, वो मुसलमान हो गया, सहाबी बन गया, वो ईसाइयों का बड़ा आलिम था, इंजील का आलम था। जब उसने ये आयत सुनी ना कि यहूदियों और ईसाइयों ने अल्लाह के अलावा रब बना लिए, किनको किनको बनाया? अपने उलमा को और मजहबी पेशवाओं को, अपने उलमा को और मजहबी पेशवाओं को रब बना लिया, अल्लाह के बगैर अल्लाह की बात छोड़ दी और इनकी बात ले ली। तो अदी ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं भी तो ईसाई मजहब का था, इंजील में पढ़ता था, हमने रब तो नहीं बनाया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अदी मुझे ये बता, जिस चीज़ को तुम्हारे उलमा मजहबी पेशवा हलाल कर देते थे, तुम उसको हलाल नहीं समझते थे? कहते हाँ, ये तो बात थी। जिसको हराम कर देते थे तो उसको हराम नहीं समझते थे?
ये तो बात ही थी। और रब मानने के सींग होते, अल्लाह के मुकाबला में चांद बनाने वाला, सूरज बनाने वाला और रात दिन कोई नहीं मानता, सब अल्लाह को बड़ा मान के उसके साथ मुश्किल कुछ आदत रवा मानते हैं कि अल्लाह ने इनको इख्तियार दिए हुए हलाल हराम करने के और नेकी बदी तय करने के। अब अल्लाह ने तो ये कहा था ना, जो कुरान में पहले इंजील में भी यही है कि अल्लाह ताला का कोई बेटा नहीं है, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन। ईसाई पेशवाओं ने लोगों को कहा कि अल्लाह का बेटा है ईसा अलैहिस्सलाम और मरियम उसकी बीवी है। अस्तग़फिरुल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आजकल मुझे बहुत अफसोस हो रहा है, ये जो ईसाइयों के, देखो ईसाई भी मखलूक है, इंसान है, उनके साथ अच्छा सलूक करो, खिलाओ पिलाओ, जो ज़रूरतमंद हैं रज़ी अल्लाह ताला ने। उन्होंने कहा इकरमा वापस, इतना तजर्बाकार जनरल एक ही हल्ले में नहीं जाने दूंगा, पीछे हटो। कहा खालिद तू मेरा अमीर है, तू मेरा कमांडर है, मैं तुझे अल्लाह का वास्ता देता हूं, मेरे और मेरी जन्नत के दरमियान रुकावट ना बन, मुझे कटने दे हुर्मत रसूल पे, कटने दे मुझे, मरने दे आज हुर्मत रसूल पे। इन नशान है कवल अबतर, अल्लाह ने कहा था तेरे दुश्मन नाकाम होंगे, इनकी पुश्तों से पैदा होंगे, नाम तेरा लेंगे। ये इकरमा क्यों आया वापस? कहते अगर कश्तियां भंवर में फंसी हुई वो पार लगाता है अल्लाह, तो बाकी काम भी तो अल्लाह करता है। तो वो जब उनको मुसीबत आती थी तो कहते थे कि मोहम्मद के रब हमारी कश्ती पार लगा, और ये हमारे जो कलमा शरीफ पढ़ने वाले ये डूबते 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 डूब जाएंगे, या बावला के बेड़ा तक, या चिश्ती पार लगा कश्ती मर जाएंगे। उनका रवाजी शिरक था, इनका इतकादी है रवाजी शिरक, बाप दादा का तरीका, उस पर वो अल्लाह को बर्दाश्त नहीं हुआ। अकीदे वाला शिरक बर्दाश्त होगा अल्लाह ताला को? इसलिए वो मुशरिक थे, ये पाड़ मुशरिक है। और कुरान को ही नहीं आना और नबी को ही नहीं आना, वरना खुलासे इनके भी कैसे ही खुलने थे। तो अल्लाह की बात माननी चाहिए जो नबियों रसूलों ने बताई। आप सुनते रहते हैं सारी बातें अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो आज ये फिक्र पेश कर रहा हूँ कि बाप दादा, रस्म रवाज, निज़ाम दस्तूर, सोसाइटी, इनकी बरादरी की इज्जत करो, बरादरी को खिलाओ पिलाओ। अबू तालिब को बरादरी लेके बैठ गई। अबू तालिब क्या कहता था? वलकद अलिमतु बिअन्नदीन मुहम्मदिन मिन खैरिल अदियान अलबरियत दीना लौलल बलामतु वहिदार मुसब्बतिन लवजत्तनी बिदाक तमाम मुबीना। कहता था भतीजे तेरा मैंने परखा, किसने परखा होगा? तेरा बचपन देखा, लड़कपन जवानी देखी, चाल ठार किदार गुफ्तार तेरी, सुबह शाम रातें दिन देखी, तेरी खुशी गमी देखी। मैं इस नतीजे पे पहुंचाऊं कि तेरा दीन सबसे अच्छा है, तो फिर कबूल कर ले। कहने शरीकां दे ताने नहीं सुने जाते। लेके बह गई बरादरी, बरादरी लेके बह गई, अबू तालिब ने बरादरी लेके बह गई। लोग क्या कहें, आजकल भी लोगों को हम देखते हैं अबू तालिब के मजहब पर, लोग क्या कहें यार ये किधर ठीक, यार गल तो ठीक है, पर लोग क्या कहें यार रसूल अल्लाह ने अपनी बेटी फातिमा की शादी की थी, वो तो ऐसे नहीं की थी, हैं तुम ये कैसे यार बात, लोग क्या कहें यार रसूल आसम की शक्ल सूरह लिबास की ये तुमने बना रखी है और बीवी बेटी के घर के अंदर ये को तरीका है, यार लोग क्या कहेंगे, लोग ये नहीं सोचते रब क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे। ये अबू तालिब का मजहब है, लोग क्या, बस यही तो मसले। एक है बाप दादा क्या कहते हैं, एक है लोग क्या कहें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा रिवायत करते हैं रज़ी अल्लाह, मन इल्तमस रिज़ल्लाह फी सख़तिन नार, जो तलब करते हैं ना कि अल्लाह राजी हो जाए, लोगों का क्या है, तो अल्लाह राजी हो गया और लोगों के दिल भी अल्लाह मायल कर देता है। और मन इल्तमस रिज़ल्लाह से फी सख़तिल्लाह, और जो तलाश करता है ना कि लोग राजी हो जाए, अल्लाह पहले नाराज हो गया, और लोग कभी किसी पर राजी हुए ही नहीं, जितना मर्जी जोर लगा लो। रसूल आसम के 13 साल लग गए इस मसले पर जो मैं आपको बता रहा हूं, 23 साल नबुवत की उम्र, वैसे तो 63 साल है ना, तो 40 साल में नबुवत रिसालत का पैगाम आया, तो 23 साल बचे, 13 साल मक्के में गुजारे और 10 साल मदीना में गुजारे। सारा इस्लाम मदीने में, ज़कात फ़र्ज हुई मदीने में, हज फ़र्ज हुआ मदीने में, रोज़ा फ़र्ज हुआ मदीने में, जिहाद फ़र्ज हुआ मदीने में, ख़ानदान के मसाइल निकाह के रिजात के तलाक के ये मदीने में, जिहाद के मसाइल मदीने में, मीशत मुआशरत के मसाइल तजारत के सारे ये मदीने में,
मुनाफिकों के हवाले यहूदों से मदीने में, बैन अक्वामी मसाइल सारे मदीने में, नमाज अगर से सवा साल पहले फ़र्ज थी लेकिन उसका बाद जमात इंतजाम सारा मदीने। तो मक्के में क्या नबी करता रहा, 13 साल कलमा पढ़ाता रहा, और आगे आम लोग नहीं थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम थी, रसूल अल्लाह का ख़ानदान था, और समझाने वाले कौन थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह कहता है ऐसा समझाने वाला मैंने भेजा नहीं, सारी दुनिया की अक्ल शऊर दानिशमंदी फाम व फरास सूझबूझ जहाँ ख़त्म होती है मोहम्मद रसूलल्लाह की शुरू होती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो समझाने वाला था, 13 साल लग गए, झगड़ा यही था। वो कहते थे कि है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने इनको इख्तियार दिए हुए हैं, और रसूल कहते नहीं, एक अल्लाह के आगे झुको दूसरे के आगे नहीं, एक अल्लाह से मांगो दूसरे से नहीं, एक अल्लाह तबारक व ताला जो है मुश्किल कुशा है दूसरा नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह। बात यही थी। आजकल मुसलमान जो है ना वो दूसरे से नफ़ी नहीं करते, जब तक दूसरे से नफ़ी ना हो, कलमा कलमा नहीं, तौहीद तौहीद नहीं, नमाज नमाज नहीं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन अत्तहियातु लिल्लाहि व सलावातु तय्यिबात। अल्लाह के लिए करो दूसरे के लिए ना करो, अल्लाह के लिए साबित करो दूसरे के लिए नफी करो, अल्लाह के लिए इकरार करो दूसरे के लिए इनकार करो। ये जो है ना शराकत कंपनी सिस्टम, शिरक कंपनी सिस्टम, खातादारी दगड़ मगड़ प्रोग्राम, ये अल्लाह को कबूल नहीं। अल्लाह भी मुश्किल कुशा, ये भी मुश्किल कुशा। बाकी ये बात कि अल्लाह ने इख्तियार दी, अल्लाह कहता है इससे बड़ा झूठ कोई नहीं, मैंने तो खजूर की गुठली पे जो पर्दा इतना इख्तियार नहीं दिया, मैं उन थक गया हैं जिन्होंने इख्तियार दे मैं नाल शामिल करा। यही मसला है सारा, यही नहीं लोगों को समझ आ रहा। नबी के 13 साल लग गए इस पर, लेकिन बात है जब कलमा उन्होंने समझ लिया फिर अकाम आते गए मानते गए। हम सुन सुन के सुन आंखों में शर्म आ नहीं आ रही, कान गाना सुनने से बात नहीं आ रही, जबान से झूठ गालियां नहीं जा रही, दिल से हसबुद कोड़ नहीं जा रहा, नमाज का पता नहीं है, हर किलोमीटर पर एक मुश्किल कुछ आदत रवा है, और शक्ल सूरत लिबास अंग्रेज़ों वाला, फिस्को फजूर फाशी रानी धोखा सूट जुआ डंडी मारना आराम खोरी मिलावट लचर किस्म के गंदे किस्म के लिबास, हिंदुओं यहूदियों की रस्में, पेशाब करे खड़े कपड़ा पली पर, कोई हमारी इस्लाह नहीं, वजह ये कलमा कमज़ोर है। तो मेरे भाइयों ये है बात, अल्लाह ने फरमाई कि अल्लाह की बात मानो। अब हदीस जो पढ़ी थी उसका भी तर्जमा सुन लो। अब हुरैरा कहते हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रसूल सब ने फरमाया मेरी सारी उम्मत जन्नत में जाएगी, हाँ जिसने जन्नत में जाने से इनकार कर दिया वो नहीं जाएगा, बाकी सारी उम्मत जन्नत में जाएगी। तो पूछा गया जनाब वो जन्नत जिसकी चौड़ाई ज़मीन आसमान के दरमियान है, दूध शराब शहर की नहरें हैं, मुशक काफूर का गारा है, जाफरान की मट्टी है, हमेशा रहने वाली जवानी मेहमानी है, कौन है जो कहता, और फिर रब का दीदार कि मैं उस जन्नत में नहीं जाता। फिर आपने बात समझाई कि जबान से तो कोई भी नहीं कहता मैं नहीं जाऊँगा, कोई भी इनकार, सारे त्यौहार में बारे बारे जाऊँ मुसीबत कदम ना पाऊँ, बारे बारे जाऊँ आराम खाऊँ, वारे वारे जाऊं लोगों को सताऊं, वारे वारे जाऊं बदमाशियों से बाहर ना आऊं, वारे वारे जाऊं सूफी तशक हुसैन मोली मशहूर कली अजमन आज कौन इश कुछ कश्क अभी और सुनना तो होंने अभी और हदीस सुनने हैं, सुबह नमाज तो कदम नहीं पढ़ी क्योंकि उठा नहीं जाता, तो उनझ असी ना पक्के और सुनने तो पक्के और हदीस या मुनाफका रसूला फरमाते इसने एक नमाज जानबूझ के छोड़ दी, वो काफिर इस्लाम से खारिज है। तो ये जबानी कलामी नहीं है। तो मैं मन अता नहीं फिर दखल जन्ना मन आसानी फिका दबा, जिसको देखो कि मेरी इताअत करता है अकीदे में नमाज में दरूद में शादी गमी में मईशत माशत में शक्ल सूरत में लिबास में खाने पीने में माल कमाने खर्च करने में घर के माहौल में रात दिन गुजारने में वो जन्नत में जाना चाहता है। और जो कलमा पढ़ के हर किलोमीटर पे एक मुश्किल कुशा, कलमा पढ़ के नमाज दादी नानी बरदरी वाली, कलमा पढ़ के कारोबार यहूदियों वाला, शादी गमी हिंदुओं सिखों वाली, लिबास जो है अंग्रेज़ों वाली, ये वो लोग हैं जो जन्नत में जाना नहीं चाहते। अल्लाह में उन लोगों में करे जो जन्नत में जाना चाहते हैं। अल्लाहुम्मा इज़्ज़ल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा इज़्ज़ल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा इज़्ज़ल जिहाद वल मुजाहिदीन, अल्लाहुम्मा नज्जी इख्वानना मिनस सुजून, अल्लाहुम्मा इश्फ मर्ज़ाना व मर्ज़ल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा इक्फिना बिहलालिका अन हरामिका व अग़निना बिफ़ज़लिका मन सिवाक, अल्लाहुम्मा इग़फिर लना वल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका अल जन्नत अल फ़िरदौस, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका अल जन्नत अल फ़िरदौस, اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.